रानी के शयनकक्ष की धुंधली रोशनी में वह अपने बिस्तर पर बैठी है। शाही एकांत की एक आकृति जो सोने की तैयारी कर रही है। जैसे ही वह अपना तकिया उठाती है, एक अप्रत्याशित आवाज चुप्पी को भेदती है। खर जज खर। आवाज से चौंकर वह तकिए पर दब जाती है। उसके चेहरे पर हैरानी और बेचैनी का मिश्रण है। एक रुई जैसा भूत रानी के तकिए से धीरे से निकलता है, धुंधली रोशनी में धीरे से हिलता है। भूत अपनी आंखों को रगड़ता है। एक छोटा हवादार रूप शांत कमरे में झपकता है। नमस्ते, मैं तकिया भूत हूँ। रानी की जिज्ञासा अप्रत्याशित आगंतुक से बढ़ जाती है। तुम मेरे तकिए में क्यों सो रहे थे? रानी के शयनकक्ष में भूत से एक प्यारी जम्हाई निकलती है। क्योंकि रानी देखती है, भूत बच्चों की खुशी के साथ चिल्लाता है, क्योंकि आपका तकिया दुनिया का सबसे नरम तकिया है। जैसे ही रानी सोती है, भूत शरारती ढंग से तकिए पर लिखता है। खर्राटे शामिल नहीं है, मुस्कुराते हुए। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और ऐसे और वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।